होगा वो जब नीचे गिरेगा नीचे बच रहा है और पीछे जाओ। ऊपर से ऐसे पेच लग गई उसको उधर पेच इधर लगी है। हाँ ऊपर लगी है दो बार को वहाँ के टाइट करते हैं दो जगह वाले लाइव म्यूजिक जब इसकी आवाज़ें आनी शुरू हो जाए तो आपने अलर्ट हो जाना और इधर हो के ताकतना पूरा नजर आया ऊपर तक हाथ ऊपर जाता है। बहुत मजा है अभी बहुत इसके पीछे बहुत कुछ है। अब इसका दूसरा हाथ ये है आगे रुको। आगे अब अगर हमने इसको इधर किया तो ये आपकी जाली सिमट की टूट जाएगी सारी। बकरी कम कर दें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हुआ? दो मीटर